बेसिक है खांसी, जो आपको, हमको, हर बच्चे को, हर घर में साल में 1-2-3 बार हर एक को खांसी होती है जी। तो हमें ये देखना चाहिए कि खांसी ये बेसिक खांसी है या ये खांसी कुछ अलार्म दे रही है हमें। जी। तो इसको बेसिकली हम डिवाइड करते हैं, एक है एलर्जिक कॉफ और एक इन्फेक्टिव कॉफ में। दो पहलू अलग अलग है। एक होती है सर्दी की खांसी, जो थोड़ा जिसको सर्दी होती है, नाक में से पानी जाता है, साइनस का प्रॉब्लम होता है, उनमें ये देखा जाता है कि ज़्यादा ये तकलीफ़ बढ़ने से जो म्यूकस सेक्रीशन है जो नाक के से नीचे उतर के फिर लंग्स में जाता है, तो उसकी वजह से खांसी होती है। और काफ़ी दिन साइनसाइटिस का इलाज नहीं करने से तो होता ये है कि हम वो सेक्रीशंस लंग्स में जाके ठहर जाते हैं और वो सेक्रीशन स्टेसिस हो जाते हैं, मतलब रुक जाते हैं। उससे हमें खांसी होती है जो ठसके के टाइप में होती है, और शुरू में तो ड्राई कॉफ होती है, फिर उसके बाद उसमें बलगम आना शुरू होता है। बलगम पहले सफ़ेद होता है, फिर उसके बाद पीलापन आता है। अगर से हम ट्रीट नहीं करें तो वो इन्फेक्ट होके हरे कलर का भी बलगम हो सकता है। उसके बाद ये हरे कलर के से जाके एक ऑरेंज कलर या फिर ब्लड शेप स्पुटम भी हो जा सकता है। तो हमें ये देखना चाहिए कि सर्दी की खांसी को हम नेगलेक्ट ना करें, उसका जहाँ से जड़ है वहाँ से इलाज करें और उसको यहाँ तक बढ़ने की नौबत ना आए। ये एक किस्म का खांसी है जो सर्दी से रिलेटेड है, जिसको नेज़ोब्रोंकियल हाइपर रिएक्टिविटी कहते हैं, जो लेटर स्टेजेस में अस्थमा की तरफ बढ़ जाती है।